નમસ્કાર આપ જોઈ રહ્યા છો નવજીવન ન્યૂઝ અને હું છું આપની સાથે તૌફિક ગાંચી ગુજરાતમાં કસ્ટોડિયલ ડેથની ઘટના અનેકવાર સામે આવતી હોય છે અને ગુજરાત પોલીસમાં જ રહેલા આ કેટલાક પોલીસ કર્મચારીઓ છે જે આરોપીઓને બોલાવતા હોય છે અને બંધ રૂમમાં ફટકારતા હોય છે વેજલપુરમાં એક ઘટના સામે આવી છે જેમાં એક અઝરુદ્દીન નામનો વ્યક્તિ હતો તેને પોલીસ સ્ટેશન બોલાવવામાં આવે છે ને ત્યારબાદ ચાર થી પાંચ પોલીસ અધિકારીઓ તેને ફટકારે છે આવો આરોપ લગાવી રહી છે હજુરુદ્દીન ની પત્ની સૌપ્રથમ તો હજુરુદ્દીન પત્નીએ શું આરોપ લગાવ્યા છે તે સાથે તેમની માતાએ પણ આ ઘટનાને લઈને શું વાત કહી છે તે આપ સાંભળો વો માં ભર તૌફિક ડબ્બા હે જય ડબ્બે કા લડકા उसके साथ बैठे थे कुछ बोला चले हुई तो वो जही डब्बा जो गोस का धंधा करता है वो अभी पकड़ा गए हैं। उनके तोफ़ी के साथ कुछ बोला चाली हुई वहाँ पर वो फिर अर्जी करने गया तोफ़ी और मेरे हस्बैंड ने वो लोग भी गए वहाँ क्या मामला हुआ और क्या हुआ वो मेरे को नहीं पता लेकिन फिर पुलिस वाले के साथ क्या हुआ वो भी नहीं पता मेरे को उन लोग पुलिस वालों ने ऐसा बोला यहाँ पर आके अर्जी लिखा दो और अंदर ले जा उनको बहुत मारा आपके हस्बैंड को क्या हाँ, नाम है मम्मी नजरुद्दीन जहीरुद्दीन कौन से पुलिस स्टेशन में मारा वो वेजलपुर पुलिस स्टेशन में और क्या कुछ पता चला कि इस वजह से मारा गया उनको नहीं वो मैं देखो कुछ पता नहीं मैं आगे की कार्यवाही आगे करूंगी अभी मेरे अंदर बोलने की कि कुछ हिम्मत नहीं तो अज्जू ने बोला हमको ने आके लात मार, मार के, के मेरे बहुत मारा सर में भी मारा पीठ पे भी मारा पैर पे भी सब मेरे को बोला मेरे को सब पता है मैं आगे कार्यवाही तो करूंगी ही कड़क इसको वामिटिंग होने लगी कि मेरे को पुलिस ने बहुत मारा है तो उसने वामिटा हुई तो बऊ ने बूम पाड़ी हाँ कि मम्मी जल्दी आओ अच्छू को कुछ हो गया है तो मैं फ़ौरन ऊपर गई देखा तो ठंडा पड़ गया था मैं और मेरा बाबा वहाँ तक उसने बता चुका था कि मेरे को बहुत मारा है पुलिस वालों ने बेचरपुर पुलिस स्टेशन

ग्यासु दिन से मांगी करीजे ते आप लो साजहर की वाइफ ने भी आप सभी के सामने अभी खुद कहा उसने अधिकारी का नाम भी बताया कि इसने मारा है उसने व्यास सर करके नाम भी बताया उसने कि व्यास सर ने मारा ऐसा उसके हस्बैंड ने उसको बताया था और जो ये बात खुल करके अभी उसकी वाइफ ने उसकी डेथ होने के बाद फिर से वापस से आप लोगों के समझ भी बताई है हमारी बात इतनी ही है कि इस केस के अंदर ये जो कस्टडियल डेथ का मामला है इसलिए इसके अंदर जुडिशल मैजिस्ट्रेट की हाजिरी में इसका पोस्टमार्टम होना चाहिए उसकी वीडियोग्राफी होनी चाहिए और पैनल डॉक्टर के द्वारा होना चाहिए और इसकी डिमांड मैं आपके माध्यम से भी कर रहा हूं और मैंने अभी मुख्यमंत्री गृह मंत्री श्री पुलिस कमिश्नर तमाम को इस बारे में मैंने ट्वीट भी किया है और सुबह भी मैं इसके लिए पूरी रात मैं सोने वाला नहीं हूँ सुबह में भी मैं इसके बारे में बात करके जुडिशल मैजिस्ट्रेट की हाजिरी में इसका पी हो

કેમ કે એક વ્યક્તિને માર મારવામાં આવ્યો છે અને ત્યારબાદ તેનું મૃત્યુ થયું છે આવા આરોપ તેના પરિવારજનો લગાવી રહ્યા છે આ પ્રકારની સ્ટોરી જો આપને પસંદ આવતી હોય તો નવજો ન્યૂઝ ડિયા ચેનલ સબસ્ક્રાઇબ કરવાનું ભૂલતા નહીં નમસ્કાર વૈષ્ણવજન તો તેને કહીએ જે પીડ પરા